कफ की समस्या के लिए कफ सेट ड्रॉप्स आती है हेस्लैप कंपनी की। आप देख सकते हैं कफ सेडेटिव ड्रॉप्स, यानी कि थोड़ी बहुत नींद भी आपको महसूस होगी और साथ ही साथ आपको खांसी से भी आराम मिलेगा। इसमें जो दवा डली है वो है जेलसीमियम स्पॉन्जिया कैम्फोरा जस्टिशिया। तो जेलसीमियम और एकोनाइट ये दोनों आपके माइंड को भी थोड़ा रिलैक्स करती है, और साथ ही साथ आपकी स्पॉन्जिया काफ़ी बेहतरीन दवा है खांसी के लिए, और जस्टिशिया लंग्स के लिए भी काफ़ी अच्छी मानी जाती है। सो ये थी हमारी हेस्लैप की कफ सेट कफ सेडेटिव ड्रॉप्स। थैंक यू सो मच।